हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास आई है आज हीरो की HF डिलक्स और ये है FI गाड़ी BS6। और इसमें आ रही थी एक दिक्कत, जो कि इसकी चैन की थी प्रॉब्लम। इसमें आ रही थी चैन में बहुत ज़्यादा नॉइज़, तो इसका हमने चैन लॉक खोल रखा है। इसकी चैन लॉक में आ रही थी कट कट की आवाज़ बहुत ज़्यादा, तो इसको करते हैं फटाफट चेंज, क्योंकि इसका चैन लॉक जो है बिल्कुल डैमेज हो चुका है। देख सकते हैं आप, इसका जो चैन का लॉक है ये बिल्कुल कट गया है। अब इसको करते हैं फटाफट चेंज। मैं दिखाता हूँ आपको पहले। इसका जो चैन लॉक है यहाँ साइडों में से कट चुका है, ये देख सकते हैं आप। और अब हम इसमें डालने वाले हैं हीरो का जेन्युइन चैन लॉक। देख सकते हैं, इसको निकालते हैं फटाफट बाहर और लगाते हैं गाड़ी में। और अगर आपकी गाड़ी में समस्या आ रही है तो चैन लॉक लगवाएं और इस समस्या से वो प्रॉब्लम को दूर करें।